इस्लाम में सबसे पहली कौन सी मस्जिद तामीर हुई? 5, 4, 3, 2, 1, 0। जवाब मस्जिद कुबा। सवाल नंबर 2, वो कौन सी मस्जिद है जिसकी तामीर मुनाफिकीन ने की? 5, 4, 3, 2, 1, 0। जवाब मस्जिद ज़रार। सवाल नंबर 3, इस्लाम के सबसे पहले मुअज्जिन कौन है? 5, 4, 3, 2, 1, 0। जवाब हजरत बिलाल। सवाल नंबर 4, दुनिया के दूसरे पैगंबर का क्या नाम था? 5, 4, 3, 2, 1, 0। जवाब हजरत शीस अलैहिस्सलाम। सवाल नंबर 5, इल्मुल हिसाब का आगाज किस नबी ने किया? 5, 4, 3, 2, 1, 0। जवाब हजरत